फैक्ट नंबर 1। क्या आपको पता है मनुष्य के द्वारा बनाई गई अब तक की सबसे महंगी चीज स्पेस सूट है। एक स्पेस सूट की कीमत लगभग 87 करोड़ रुपए होती है। फैक्ट नंबर 2। आए दिन सूर्य से पृथ्वी की ओर सोलर स्टॉर्म्स निकलते हैं, जिनसे हमें पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र बचा लेता है। इसी वजह से पृथ्वी के उत्तर और दक्षिण ध्रुव वाली जगह पर ऑरोरा जैसी घटनाएं देखने को मिलती हैं। फैक्ट नंबर 3। सूर्य की रोशनी को धरती तक पहुंचने में 8 मिनट 20 सेकंड लगते हैं। मतलब अभी जो प्रकाश आप देख रहे हैं वह 8 मिनट 20 सेकंड पहले निकला था। फैक्ट नंबर 4। सूर्य 4.6 अरब साल पुराना है और अभी इसका हाइड्रोजन खत्म होने में 5 अरब साल और लगेंगे।